दोस्तों, क्या आप जानते हो यूनिवर्स की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? साइंटिस्ट कहते हैं हम जो देख रहे हैं वो सिर्फ 5% है। बाकी 95% डार्क मैटर्स, डार्क एनर्जी जिसे हम समझ भी नहीं पाए। और कुछ साइंटिस्ट का मानना है शायद हम एक सिमुलेशंस में जी रहे हैं। मतलब जो आप देख रहे हो, जो महसूस कर रहे हो, शायद वो सिर्फ एक प्रोग्राम्ड रियलिटी है। सोचो, अगर कल पता चले कि ये सब एक गेम है तो आप क्या करोगे? सब्सक्राइब करो और सच जानने के लिए रेडी रहो।